I will give you your next headline. Why don't you ensure that your husband won't kill your lover, Mrs. Nanavati? To prove a hero right, you need a villain. Now that you're all alone, let me be your knight in shining armor. Acha, to kya karega aapka naval officer? He has a gun and he will shoot you. Paasa palatne wala tha. Because you don't want to mess with a wounded tigress. Main Ram hoon, Ram! रावण ने सीता का अपहरण किया, मैंने रावण का विनाश किया, मैंने अधर्म का विनाश किया। नाटक का भी विनाश किया। कैसे बोल रहे? सुन अब, मैं राम हूँ, राम। रावण ने सीता का अपहरण किया, मैंने रावण का विनाश किया, मैंने अधर्म का विनाश किया। नाभि से आवाज आनी चाहिए। कितना सिखाने का दर हो? मुझे भी सब कुछ सिखाना पड़ता है। एक मिनट साता चालू ठेवा प्रैक्टिस। हो चंदू बा, टेंशन मत, तो अभी आ जाएगा। आ जाएगा नाभि में से। ओमकार करो, ओमकार। अरे वैसे टाइम पास। कल की कुछ तैयारी है? सारे विटनेसेस के लिए सवालों की एक लिस्ट बना लो। ठीक, तो कल ये बोलो कोर्ट में। मेरी जगह आप क्रॉस एग्जामिन करेंगे? कल बहुत तगड़ा बैट्समैन आने वाला है, मुझे मैदान में उतरना ही पड़ेगा। कमांडर कावस मानेकशॉ नानावटे, सेक्शन 302 के तहत मर्डर चार्जेस। आप पर प्रेम भगवान दास अहुजा की हत्या का आरोप। ब्रूटल मर्डर। फकिंग ऑन योर हस्बैंड किल माय ब्रदर। ही इज नॉट अ किलर, ही इज अ हीरो। सोल्जर हमेशा बॉर्डर पे खड़ा होता है। अगर आप तक उसका घर सेफ है, व्हाट कैन हिज नेशन, हिज फैमिली इज अंडर थ्रेट, ही किल्स। यही डर आज हिंदुस्तान की जनता में फैल रहा है। प्रेम लव टू मी। क्या कहानी बताई? नहीं, Mrs. Nanavati, please tell the court and the honorable jury, when and where did you meet Commander for the first time? I met and married Kavas Nanavati in 1949, Portsmouth, England. I'm living in India since I returned that very same year. And after how many years of your marriage did you meet Prem Ahuja? After 7 years of marriage. What was your relationship with Prem Ahuja? Aapka rishta kya tha? I was infatuated with him. He could sense that. So he started giving me lots of attention. How was your married life before you met Prem Ahuja? It was perfect and happy before I came to know Prem Ahuja. Then what changed after you met Prem? Prem made marriage proposal to me before getting intimate. After intimacy, he avoided the subject whenever it came up in conversation. Mrs. Nanavati, were there any causes of unhappiness in your marriage?
Were you sad? क्या आप उदास थी? Was the commander being infidel or was he with other women? No. Mrs. Nanavati, please tell the court what happened on April 27th for lunch. We were sitting in our bedroom. Kawas tried to touch me. I told him not to. Since I do not like him. Mrs. Nanavati, he's your husband. Why would you not like him? I was infatuated with Prem at that time. Just didn't feel the same for him anymore. Then what happened? When he asked me if I was in love with anyone else. And I said yes. He wanted to know who he was. I couldn't tell him. He asked whether it was Prem Ahuja. I said yes. Were you unfaithful to your husband? Yes. Were you sleeping with other men? Only Prem Ahuja. And if I may ask, how many times did you sleep with Prem Ahuja? Enough! Mrs. Nanavati, you can avoid this question if you want. No, I will answer this question. I slept with Prem Ahuja about 10 times. Where? Mostly at his place. A few times at a hotel. Mrs. Nanavati, is it fair to say that you've been cheating on your husband in spite of the fact that he's been so faithful and given you such a happy married life? Yes. And how did your husband react to you being unfaithful? He suddenly got up and said he wanted to go to Prem Ahuja's place and square things up. I got very alarmed and I begged him not to go. I said, please don't go, he might shoot you. Wait a second, what did you just say? Don't go because Prem will shoot you. Did Prem have a gun? Yes. Mrs. Nanavati, when you said don't go because Prem will shoot you, because he was carrying a gun, what did the commander say? He said, don't bother about me. Doesn't matter. In any ways, I'll shoot myself. Did the commander ask you whether you're going to marry Prem Ahuja and look after the children? Yes. What was your answer? I avoided that question since I was too ashamed to admit that I felt Prem was trying to avoid marrying me. Mrs. Nanavati, Mamie Ahuja, sister of Prem Ahuja, was she an active participant in your extramarital affair? Yes. How? She used to cover up things for us. Many times I would tell my family that I'm going to meet Mamie. So is it correct to say that the man you were having an affair with, Prem Ahuja, was using you? Yes. Shut up! Shut up! Just shut up! She's lying! Miss Ahuja! My brother loved him. He wanted to marry him. She's lying! Miss Ahuja, I'm warning you. I'll hold you in contempt of court. I'm telling you, sit down! She's lying! Lunch break. मैं क्या बोल रही थी मेरे को ना कावास के लिए बहुत बुरा लग रहा है पारसी लेडी के साथ शादी किया होता ना तो आज ये दिन देखने को नहीं मिलता अरे इन गोरे लोगों में कोई शर्म धर्म नहीं होती मैं तो कहती हूँ कि इस कुतिया को देश से बाहर निकालो बस मैं बोलूँगा ना तो आपको बुरा लगेगा भूख की आंखें नहीं होगी 10 दिन तक भूखा रहने के बाद 11वें दिन कचरे के डब्बे में भी खाना दिखे तो टूट पड़ेगा अगर कवस घर पे होता तो ये सब नहीं होता अरे वो घर पे बैठेगा तो देश की सेवा कौन करेगा अरे अपने पुराने जमाने के लोग बेवकूफ थोड़े ही थे राजा रजवाड़े भी जब जंग में जाते थे ना तो अपने रानियों के कमर पे चेस्टिटी बेल्ट लगा के जाया करते थे अरे मैं तो कहता हूँ कि आर्मी में नेवी में जितने जवान भर्ती हो रहे हैं उनके यूनिफॉर्म के साथ साथ सरकार की तरफ से एक चेस्टिटी बेल्ट भी देनी चाहिए उनकी बीवियों के लिए अयो तो सिर्फ औरतों के लिए क्यों मर्दों के लिए भी तो होना चाहिए औरतों में सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए बिकॉज दे हैव टू प्ले मेनी रोल्स इन वन लाइफ टाइम डॉटर वाइफ मदर करेक्ट
देखो आपने देश का मनुस्मृति क्या सिखाता है, ऐसा नहीं करने का, ये गलत काम है ना। अब ये विदेशी संस्कृति वाले को कौन समझाएगा। कावस ने सिल्विया को 3-3 बच्चे दिए, हाँ और कितना प्यार चाहिए उसको। I must admit, there in the courtroom, there's only one brave person, and that is you, Sylvia. You should have been my first witness. But I must warn you. Be prepared. Next session, the prosecution will come hard at you. Ready. Cold drink ke saath popcorn lao. No, sir. Thank you. Le lo. पॉपकॉर्न के बिना पिक्चर का मजा कैसे आएगा। सर मैं कुछ समझा नहीं। उस दिन कोर्ट का माहौल किसी पिक्चर से कम नहीं था। इतना ड्रामा किया लोगों ने कि ऑस्कर विनिंग एक्टर भी शर्मा जाए। एवरीवन वाज एट द टॉप ऑफ देयर गेम टू गिव अ माइंड ब्लोइंग परफॉर्मेंस। मैंने कभी नहीं सोचा था कि सिल्विया इस हद तक गिर सकती है। शी विल रॉट इन हेल राम। मिमी तुम्हारा गुस्सा जायज है, लेकिन अभी हमें केस पे फोकस करना है। पहले तुम मुझे ये बताओ, प्रेम के पास गन थी? प्रेम आहूजा के पास अपनी गन थी? नहीं, उसके पास अपनी कोई गन नहीं थी और ना ही उसके पास आर्म्स का कोई लाइसेंस था। इसका मतलब है सिल्विया नानावटी जी झूठ बोल रही। जी हाँ, आज इसने जो भी कुछ कोर्ट में कहा सब कुछ झूठ कहा। जज साहब, मेरा भाई इससे प्यार करता था और इससे शादी करना चाहता। जी हाँ, ऑफ कोर्स। और शादी की डेट भी फिक्स हो गई होगी, कार्ड भी छप गए होंगे। मेरे भाई ने खुद कहा था कि वो उससे शादी करेगा जब हम आगरा गए थे। ये भी तो थी हमारे साथ। थोड़ा सा दिन नहीं। योर ऑनर, ये झूठ बोल रही है। शी इज द विक्टिम सिस्टर। मेरा भी यही पॉइंट है माय लॉर्ड। बस सिल्विया नानावटी झूठ बोल रही है। लवर मर चुका है, पति अब जेल जाने वाला है, 3 बच्चे हैं, उन्हें संभालना है, इसलिए झूठ बोलकर अभी अपने पति को बचा रही है। त्रिवेदी जी, हवा में तीर मत चलाइए। सिर्फ आप कह रहे हैं कि वो झूठी है इसलिए मैं मान लूं, ऐसा तो होगा नहीं। कोई सबूत है आपके पास? सॉरी टू इंटरवीन माय लॉर्ड। प्रोसिक्यूशन मिसेस सिल्विया नानावटी को क्रॉस एग्जामिन करना चाहता है। मिस्टर जेठमलानी, यू आर सिटिंग ऑन अ वॉचिंग ब्रीफ। आपको कोई राइट नहीं कि आप ऐसे रिक्वेस्ट करें। मैं जानता हूं माय लॉर्ड, पर यहां पर एक टेक्निकल प्रॉब्लम है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर चंदू त्रिवेदी जी की अंग्रेजी थोड़ी सी कमजोर है और मिसेस सिल्विया नानावटी सिर्फ अंग्रेजी में ही बात करती है, इंग्लिश ही समझती है। तो कोर्ट का समय बचाने के लिए मैं ये प्रस्ताव रख रहा हूँ। सवाल सारे चंदू जी के ही हैं। ओके। आई ऑब्जेक्ट माय लॉर्ड, यू कैनॉट अलाउ दिस। ओवररूल्ड। प्रोसीड मिसेज जेठमलानी। मिसेज नानावटी, इन योर स्टेटमेंट यू मेंशन्ड दैट यू डिडंट वांट कावस टू गो टू प्रेम आहूजाज हाउस बिकॉज़ यू वर अफ्रेड दैट प्रेम माइट शूट हिम। इज दैट करेक्ट? यस। व्हेन डिड यू सी द गन? ऑन अ ट्रिप टू आगरा। सो यू डिड गो टू आगरा। नाइस। डिड यू एवर सी द गन बिफोर और आफ्टर दैट डे? I don't remember. Mrs. Nanavati, I'm a little confused, and I'm sure everyone else in this court is equally confused. On one hand, you were afraid that Prem Ahuja might shoot your husband, and on the other hand, you decided to watch a comedy film. Movie with my children was already planned. I'm sure you can understand it's not easy to explain these things to children. So, as I had promised, I took them to the cinema. You mentioned that Prem Ahuja changed a month or two after your intimate relationship. Why did you continue meeting him? We had not really come to any conclusion on the question of marriage. We just let it drift. But you were determined to marry him. No. It was just an infatuation. Right. Milord, Mrs. Nanavati ka ye kehna hai ki unke sambandh Prem Ahuja se mehz infatuation ke the. Sirf lagav tha unke beech.
शादी करने का उनका कोई इरादा नहीं था, लेकिन मेरे पास कुछ चिट्ठियां हैं जो बिल्कुल अलग कहानी बयान करती है। दीज आर सम हार्टफेल्ट सोलफुल पैशनेट लव लेटर्स रिटन बाय मिसेस नानावटी टू हर देन लवर प्रेम आहूजा। Is that your handwriting? Yes. These are your letters, right? Thank you. My lord, मैं आपके लिए और जूरी के लिए ये चिट्ठी पढ़ने की इजाजत। I object, my lord. ये letters बहुत personal हैं. I request you to not let the prosecution read them out in court. Mr. Jethmalani. क्या हो रहा है? I'm sorry, my lord. बीवी यहाँ मौजूद है, पति यहाँ है, माँ बाप यहाँ है। इस कोर्टरूम में जो कुछ भी हो रहा है उसके चर्चे बस स्टॉप पे, रेलवे स्टेशन पे, टी स्टॉल में, चौल में, हाई राइज में, दुनिया भर में हो रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली इस केस से जुड़े हर शख्स की जिंदगी अब एक खुली किताब बन के रह गई है। एंड ट्रस्ट मी, दिस इज गोइंग टू बी फार लेस एम्बैरेसिंग देन माई लर्नड फ्रेंड आस्किंग मिसेज नानावटी हाउ मेनी टाइम्स हैज शी स्लेप्ट विद प्रेम आहूजा। प्रोसीड। थैंक यू सर। सर ये टूट गया, वन मिनट। डू यू माइंड रीडिंग दिस आउट फॉर मी प्लीज? March 1959. Pray, my darling, here is the letter I wrote last May. Louder, please. Jury needs to hear you. When I wrote, I meant every word. I still do. There's nothing as important as my being with you. I know you often doubt the truth of that. But believe me when I say I love you, as I never loved anyone else. Call me mad. Do whatever you like. Only believe me. I know in my heart, my love for you is not the passing phase. It's for always. You are daily becoming more dear to me. Sweetheart, these last days, something has happened to me. I love you so much. I want to be with you so much that everything else seems quite unimportant. Only God knows how much I want to be with you, how much I want to belong to you. Ache in my heart is intolerant. I can't see myself without you. If you really want me, really think I can make you happy, happier than anyone else could, I'm yours. But think carefully before you decide. Say what I am. If you want such a person, as I, to be the mother of your children. That's all I want. There can be no returning once the step is taken, and I must know fairness when do you decide. I'm not good for you. You deserve far better. But if I am what you really, really want, without a doubt, just say the words, I love you, Sylvia. That'll be all, my lord. Mr. Manekshaw, एक बात बताइए, कोर्ट में जब सिल्विया नानावटी के लव लेटर पढ़े जा रहे थे तो आपने कैसा महसूस किया? क्या सिल्विया नानावटी अभी भी आपके साथ रहती है?
या फिर हमने तो सुना कि वो लंदन जाने वाली है। सर इतना तो बता दीजिए कि आपको लगता है कि कमांडर नानावटी इस घटना के बाद भी ये शादीशुदा नॉर्मल जिंदगी जी पाएंगे? कुछ तो बताइए मिस्टर नानावटी। सिल्विया नानावटी आज कोर्ट में गाउन पहन के आई थी क्या? नहीं, सफेद रंग की साड़ी पहन के आई थी। चलो, हमारे देश ने गोरी को साड़ी भी पहनवा दी है। अब बस हिंदी बोलना सीख जाए तो देश की सबसे फेवरेट बहू भी बन जाएगी। कैसे मैडम सिल्विया से श्रीमती सिल्विया जी पन्ने में श्रेय किसका है? प्रेस उनके साथ है, नेवी उनके साथ है, सरकार उनके साथ है, और अब तो लगता है कि पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है। वैसे जज साहब, हाँ? अगर मेरा किसी के साथ चक्कर हो तो आप क्या करोगे? तो मैं आपका कन्यादान करूंगा, पंडित बुलवाऊंगा, मुहूर्त निकलवाऊंगा, आपकी शादी करवाऊंगा, आपको सजा धजा के डोली में बैठा के, खुद डोली को अपने कंधे पे लेके उनके घर छोड़ के आऊंगा, और फिर दोनों को गोली मार दूंगा। अरे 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 क्या कर रही, मजाक है? अरे अरे गुजराती माणस खया थी बंदूक लाओ से। ए मेरे तारा सिंह, चलना कुश्ती लड़ते, चलना। नहीं मैडम। अरे चल, मेरी लैला फिक्स है। थैंक यू, थैंक यू। ओहो, आ गए मेरे खबरी। आते दौर से आया। बड़े उतावले हो रहे हो। मुझे देख के हर कोई तो हो जाता है। जिगर में आग भड़क रही है लगता है। आग बुझा दे। एक मिनट, पहले ये तो बता, आज कोर्ट से क्या खबर लाया है? अरे ऐसा खबर लाया है तो खुश हो जाएगी। सिल्विया मैडम आई थी आज कोर्ट में। क्या बात कर रहा है? अरे एक मिनट, बता उसने क्या बोला कोर्ट में? अरे बोलूंगा नहीं, सुनाऊंगा मेरी जान। ये देख क्या लाया तेरे लिए, ये और स्वीटहार्ट, these last days something has happened to me. I love you so much. I want to be with you so much that everything else seems quite unimportant. If you want such a person as I to be the mother of your children, that's all I want. सुनिए, आप अपनी पत्नी को कह दीजिए कि ये मेरी किचन को गंदा ना किया करे। और आप अपनी पत्नी से कह दीजिए कि किचन ये अपने पापा के घर से लेके नहीं आई थी। देखिए, आप इसे कह दीजिए कि हर मामले में मेरे पिताजी को बीच में लाने की इसे कोई जरूरत नहीं। और आप इनसे कह दीजिए कि हर बात में मुझे ताना देना बंद करें कि मेरे पापा ने मुझे पढ़ाया लिखाया। देखिए, आप इसे कह दीजिए। ए बस, क्या बकवास है ये? आना वोटी वहां एक को नहीं संभाल पा रहा है, मैं दो दो पाल के बैठा हूँ। दिख रहा है क्या कर रहा हूं मैं यहां? वो वहां पर उस नानावटी को भगवान राम बनाने पर तुले हुए, और तुम्हारी यहां महाभारत खत्म नहीं होती। ये करूं मैं अभी या ये करूं? ठीक है, अब मैं पुरानी हो गई हूं ना, इसीलिए मेरी बात का तो आपके लिए कोई महत्व ही नहीं बचा। ऐसा नहीं है, मैं छोटी हूं ना, इसीलिए शायद मेरी इज्जत नहीं है, है ना? हेलो राम। यस मिमी, टेल मी। पुलिस ने भाई प्रताप को स्मगलिंग के केस में अरेस्ट कर लिया है। काउस, तुम्हें कुछ बात करनी थी। हमारी लास्ट हेयरिंग की स्ट्रेटजी क्या है? वेल, दैट्स ऑलरेडी डन, तुम्हें सोचने की जरूरत नहीं है। डोंट बॉदर। आई एम बॉदर्ड। जिस तरह से तुमने मेरी वाइफ को कटघरे में बुलाया और जो सवाल पूछे, इट वॉज ह्यूमिलिएटिंग। प्रोसिक्यूशन ने भी ऐसे सवाल उससे नहीं पूछे, तो आई एम बॉदर्ड। And I want to know. हमें पता है कि तुम अपसेट हो, एंड आई अंडरस्टैंड दैट,
लेकिन हमने जो कुछ भी कोर्ट में किया वो भी बहुत जरूरी था. इट वॉज इंपॉर्टेंट टू शो दैट कावस नानावती इज नॉट अ किलर बट अ हीरो. बट कावस इज डेड नाउ एंड यू किल्ड हिम. एंड दिस कावस नानावती, ये तुम्हारा बनाया हुआ कावस नानावती है. क्योंकि कमांडर कावस मानेकशॉ नानावती कभी ये खड़ा होकर नहीं बोल सकता कि आई वांट टू किल माय सेल्फ. And I refuse to take any more humiliation. Mrs. Nanavati, please explain to your husband that whatever we have done has been for his benefit. She's not a lawyer. You're the fucking lawyer. Last hearing की strategy क्या है? मुझे एक-एक शब्द जानना है. इस केस में सारे विटनेसेस और एविडेंसेस पेश हो चुके हैं, डिटेल इन्वेस्टिगेशन भी हो चुकी है और जूरी को भी लगभग सारे फैक्ट्स पता है. मेरा ख्याल है कंक्लूड करें. मलॉर्ड, आप 100% सही बोल रहे हैं, तभी तो आप वहाँ हैं और हम यहाँ हैं. तो फिर त्रिवेदी जी कंक्लूड करें. बिल्कुल मलॉर्ड, मैं उसी तरफ बढ़ रहा हूँ. बस मैं चाहता हूँ कि जूरी और बाकी जो उपस्थित लोग हैं उन सब के लिए एक बार इस केस की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनको हाईलाइट करूँ. क्या है ना सर, आप जैसा एक्सपीरियंस और मैच्योरिटी सबके पास नहीं है ना. ठीक है, जल्दी कीजिए. प्रोसिक्यूशन लेफ्टिनेंट जीडी कूपर को बुलाना चाहती है. मेरा नाम लेफ्टिनेंट जीडी कूपर है एंड आई वर्क इन द एम्युनिशन डिपो ऑफ द नेवी. 27 अप्रैल को कमांडर कावस नानावती को .38 स्मिथ एंड वेसन बोस नेवी सर्विस रिवॉल्वर आपके ऑर्डर पर दी गई थी. जी हाँ. क्या आपको पता था उन्हें किस पर्पस के लिए गन की जरूरत आ पड़ी थी? जी नहीं, आई डिडंट नो दैट. क्या वो ड्यूटी पर थे? नो. तो आपको डाउट नहीं हुआ एक ऑफ ड्यूटी नेवी ऑफिसर को गन की क्या जरूरत थी? आई वाज जस्ट फॉलोइंग द ऑर्डर्स. ऑर्डर्स किसके थे उन्हें? कैप्टन कोहली, क्या आपको पता था कमांडर कावस नानावती को सर्विस रिवॉल्वर क्यों चाहिए थी? उन्होंने मुझसे कहा कि वो शहर से बाहर जा रहे हैं और सेल्फ डिफेंस के लिए उन्हें अपनी सर्विस रिवॉल्वर की जरूरत पड़ेगी. माय लॉर्ड, झूठ बोलकर कमांडर कावस नानावती ने गन इशू करवाई थी क्योंकि वो बॉम्बे के बाहर गई नहीं थी और ना ही कभी बाहर जाने का प्लान था. थैंक यू. खंडाला वाला साहब, आपको कुछ पूछना है कि आगे बढ़े? As per the weapon issuing records, 27 अप्रैल के पहले कमांडर ने 4 बार गन इशू करवाई थी. Am I right? It's regular practice. Officers are issued with their personal weapons as and when required, sir. अगर उस वक्त कमांडर आपके पास आते और कहते that my wife is having an affair and I'm feeling very depressed, I wish to end my life, तो क्या आप वो गन इशू करते? Never. Thank you, Captain Kohli. You may go now. अंजनी जी, आपने दरवाजा खोला, कमांडर कावस नानावती आपके सामने खड़े थे. उनके हाथ में ब्राउन एनवलप था, मतलब भूरा लिफाफा था, और वो फिर वो लेकर वो सीधे प्रेम भैया के रूम की तरफ गए. खड़े, फिर उसके बाद क्या हुआ? फिर कुछ देर में ऊपर से गोली चलने की आवाज़ आई और हम दौड़कर ऊपर भागे. वो गोली चलने की आवाज़ कितनी देर बाद सुनी आपने? देर क्या साहब, ऊपर गए और धाए धाए सबको पता है. मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि वो ऊपर जाने के बाद कितनी देर बाद आपने वो आवाज़ सुनी? यही कोई 10-20 सेकंड. बस 10-20 सेकंड? पर डिफेंस ने तो कहा था कि पहले डायलॉग बजी, फिर हाथापाई हुई, फिर हाथापाई में एक्सीडेंटली गोली चली, गोली हार्ड सरफेस से टकरा कर फिर प्रेम आहूजा को लगी, और ये सब 10-20 सेकंड में हो गया. सोच कर जवाब दीजिए, नहीं तो काल साहब नाराज हो जाएंगे. हम तो वही बता रहे हैं साहब जो सच है. काल साहब. अंजनी जी, अंजनी जी, मैंने 2 बार आपका नाम. इन दोनों के बीच में कितना अंतर था?
अंतर कहाँ था साहब? एक दो सेकंड का फर्क होगा। Precisely 8 seconds, Your Honor. और ये कह के इन्होंने प्रूव कर दिया है that his sense of timing is a little गांव वाला। मैंने सुना है वहाँ घड़ी नहीं होती, तो लोग सूरज की रोशनी को देखकर टाइम का अंदाजा लगाते हैं। कैस वॉक, ठीक जैसे अभी आपने लगाया। करेक्ट। आप घड़ी पहनते हैं? नहीं साहब। तो फिर आपने इतनी कॉन्फिडेंटली कैसे कह दिया कि सिर्फ 10 से 20 सेकंड लगे थे? हम अंदाजे से बता रहे थे साहब। और अंदाजा गलत भी हो सकता है, खास तौर पर जब घर में किसी की जान गई हो। मिस आहूजा, जब आप अपने भाई के कमरे में गई तो आपने क्या देखा? मैंने देखा कि माय ब्रदर वाज लाइंग डेड इन अ पूल ऑफ ब्लड और कावस उसके सामने खड़ा था और उसके हाथ में गन थी। आपको क्यों लगता है दैट द कमांडर किल्ड योर ब्रदर? क्यों लगता है? माय ब्रदर वाज लाइंग इन अ पूल ऑफ ब्लड और उसके हाथ में गन थी। डिड यू सी हिम शूट? मैंने 3 गोलियां चलने की आवाज सुनी। गोली चली थी। In fact, that is the only one thing that the prosecution and defense agree upon. But the question here is, did you see him shoot? Objection, my lord. Overruled. Ms. Ahuja, please answer the question. नहीं, मैंने नहीं देखा उसे मेरे भाई को मारते हुए. But I know he killed my brother. Nobody's bothered about what you know, Ms. Ahuja. Thank you. Thank you very, very much. Officer Lobo, 27 अप्रैल को कमांडर कावस नानावटी ने जब आपको कन्फेशन दिया था तब उनके कपड़े पर कोई दाग या धब्बे थे, मिट्टी के, धूल के? उनके कपड़े कहीं से फटे हुए थे? No, not at all. White color का शर्ट पहना था कमांडर ने and it was perfectly clean. खून के दाग, छींटे? No, not at all. His clothes were spick and span. चोट चेहरे पर, सर पे? No. My lord, एक आदमी ने हाथापाई की, उसके सामने जो आदमी था उसको 3 गोलियां लगी, फिर भी इसके कपड़े पर कोई भी दाग नहीं था, क्या ऐसा हो सकता है? हो सकता है अगर हाथापाई ना हुई हो या गन डिस्टेंस से चलाई हो। जब कमांडर कावस नानावटी प्रेम आहूजा से मिलने गए थे तब प्रेम आहूजा तौलिया पहने हुए थे, हाथापाई हुई और तौलिया भी नहीं गिरा। डिफेंस, एनी आर्गुमेंट? ऑफिसर लोबो, आप आज घर से कितने बजे निकले? अराउंड 7 इन द मॉर्निंग। घर से निकलकर आप कहाँ गए? अराउंड 8 o'clock मैंने अपने बच्चों को स्कूल ड्रॉप किया, उसके बाद मीटिंग था इसलिए पुलिस स्टेशन गया और फिर कुछ पेपर वर्क कंप्लीट करने के लिए पुलिस हेडक्वार्टर्स गया। फिर योर ऑनर, मैं यहाँ पे सीधा कोर्ट पहुंचा। तो सुबह 8 बजे से लेकर अभी तक आपने 20 किलोमीटर का ट्रैवल किया है? या यू कैन से दैट। आप कार से ट्रैवल करते हैं या फिर मोटरसाइकिल से? मोटरसाइकिल। येट योर क्लोज आर स्पिक एंड स्पैन। ऐसा लगता है कि आप सीधा घर से आए हो। एनीवेज, मैंने आपका स्टेटमेंट पढ़ा, उसमें आपने लिखा है कि द कमांडर्स क्लोज वर स्पिक एंड स्पैन और उनके हाथ पर एक निशान था। Yes, now that you mention it. My apologies, Your Honor. मैं बताना भूल गया। हाँ, कमांडर की रिस्ट पर निशान था, राइट? नहीं, कोई बात नहीं, ऐसा होता है अक्सर। उस निशान को जरा एक्सप्लेन करेंगे आप? खरोच जैसा निशान था, छोटा, स्मॉल, देखने में फ्रेश, ताजा घाव लग रहा था। ऑफिसर लोबो, अपने एक्सपीरियंस से बताएं कि वो निशान दो लोगों के बीच में जब हाथापाई होती है तब हो सकता है? एब्सोल्युटली हो सकता है, लेकिन उसके साथ साथ हाथापाई की वजह से कपड़ों पर धूल मट्टी लग सकती है। कपड़ों का तो आपने बता ही दिया है, दे वर स्पिक एंड स्पैन। यस, बट थैंक यू फॉर एक्सप्लेनिंग द वुंड। I have immense respect and admiration for you, Kavas. But let me tell you, no other lawyer will be able to do to this case what I am doing. और पता नहीं तुम्हारी फैमिली ने तुम्हें बताया कि नहीं, बॉम्बे के 15 बड़े लॉयर्स ने ये केस लड़ने से मना कर दिया था, एक्सेप्ट मी।
You're in the naval cell because of me. Your wife is standing by you because of me. Your parents are hoping that one day their son will come back because of me. The least you can do is show some bloody respect. Vikram, you do what you think is right. Mom, I'm really sorry. Hello? Menon? Ji, Pandit ji. Meri baat dhyan se suno. Ji, haan. Are you sure, Pandit ji? Hello? Yes, sir. Menon sir, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ. आज से पहले हमारा कोई नेवी कमांडर मर्डर के आरोप में जेल भी नहीं गया. Okay, sir. Thank you.